हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है प्रगति इन लाइफ में। दोस्तों, एनटीपीसी का जो कि ग्रेजुएट अनग्रेजुएट का जो कि वैकेंसी जारी किया गया है, इसमें दोस्तों किस पोस्ट में टाइपिंग टेस्ट है और किस पोस्ट में दोस्तों सीबीएटी यानी साइको टेस्ट होगा। चलिए इस वीडियो को देखते हैं कि कौन कौन से पोस्ट के लिए टाइपिंग के लिए ज़रूरी है और किस पोस्ट के लिए सीबीएटी यानी साइको की ज़रूरत है। दोस्तों, अगर चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात ये है कि ये जारी किया गया है वैकेंसी जो कि नॉन ग्रेजुएट और ग्रेजुएट लेवल का, जो कि टोटल ग्रेजुएट लेवल का दोस्तों 8,113 वैकेंसी है और नॉन ग्रेजुएट का दोस्तों 3,445 सीट है, जो कि 3,445 सीट है। तो इसमें देखते हैं दोस्तों कि साइको टेस्ट के लिए कौन सा पोस्ट एलिजिबल है। तो दोस्तों इसमें ये जो है स्टेशन मास्टर का, जो कि लेवल 6 का आता है, इसका इनिशियली पे 35,400 है और मेडिकल स्टैंडर्ड A2 है। इसका मेडिकल दोस्तों स्टेशन मास्टर का मेडिकल स्टैंडर्ड A2 है और इसका एज है दोस्तों 18 से 36, यानी 18 बरस से लेकर 36 बरस तक जो जिसका एज है वो भर सकता है इस फॉर्म को। उसके बाद इसका पोस्ट है दोस्तों 994। तो दोस्तों ये सिर्फ जो कि स्टेशन मास्टर है एसएम का, इसमें दोस्तों सिर्फ CBAT यानी साइको टेस्ट, यही एक ऐसा पोस्ट है दोस्तों स्टेशन मास्टर का जिसमें कि CBAT यानी साइको टेस्ट होगा। उसके बाद दोस्तों कि ये ग्रेजुएट लेवल का आता है। उसके बाद दोस्तों देख लेते हैं कि टाइपिंग, जो कि टाइपिंग टेस्ट कौन कौन से पोस्ट के लिए है, किस पोस्ट में टाइपिंग टेस्ट होगा। तो देखिए ये जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, ये जो है दोस्तों ग्रेजुएट लेवल का है। इसमें कि टाइपिस्ट आप देख रहे हैं, इसमें टाइपिंग की ज़रूरत है, इसमें टाइपिंग ये टाइप वाला पोस्ट है, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। उसके बाद दोस्तों सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसमें दोनों पोस्ट में दोस्तों टाइपिंग की ज़रूरत है, टाइपिंग टेस्ट होगा। क्या होगा दोस्तों? टाइपिंग टेस्ट होगा। अब उसके बाद दोस्तों देख लेते हैं कि नॉन ग्रेजुएट में, जो कि नॉन ग्रेजुएट में दोस्तों इसमें भी दो ऐसे पद है जिसमें कि टाइपिंग टेस्ट होगा, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। ये दो पोस्ट है दोस्तों इसमें कि टाइपिंग टेस्ट है। 4 टोटल ऐसे पद है, पोस्ट है दोस्तों, जो कि ग्रेजुएट लेवल में 2 और नॉन ग्रेजुएट लेवल में 2, जो कि 4 पोस्ट ऐसे है दोस्तों जिसमें कि टाइपिंग टेस्ट होगा। क्या होगा? टाइपिंग वाला ये पोस्ट है, जो कि ग्रेजुएट और नॉन ग्रेजुएट का। और स्टेशन मास्टर में सिर्फ जो कि CBAT यानी साइको टेस्ट होगा। साइको टेस्ट जो कि सिर्फ स्टेशन मास्टर में होगा और 4 पोस्ट ऐसा है जिसमें कि टाइपिंग टेस्ट होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। ऐसे ही रेलवे से जुड़ी सारी जानकारी के लिए इस चैनल पर जुड़ जाइए। जय हिंद, वंदे मातरम।